एसी को नहीं सरकार आणुछंती नुआ नियम आपण एयर कंडीशनर शीघ्र ही 20 डिग्री सेल्सियस तले ठंडा करबा बंद करिपारे। तेबे भारत सरकार एयर कंडीशनर बा एसी पाई नुआ नियम आनिबाकु जाउछंती जेउथिरे एसी तापमात्रा 20 डिग्री सेल्सियस तले एवं 28 डिग्री उपरे सेट करा जाई परिबो नाही। केंद्र मंत्री मनोहर लाल खट्टर घोषणा करछंती जे एही नियम शीघ्र लागू हेबो जहाँ शक्ति खर्च ह्रास एवं परिवेश सुरक्षा पाई एक गुरुत्वपूर्ण पदक्षेप अटे। एही निष्पत्ति भारतर जलवायु लक्ष्य एवं इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान सहित संपर्कित जहाँ 2038 सुधा शीतलकरण संपर्कित शक्ति चाहिदा 40% ह्रास करने को लक्ष्य रखिछि। भारत में ग्रीष्म ऋतु में तापमात्रा अधिकांश सहर में 45 डिग्री उपर रहुछि जहाँ एसीर चाहिदा को बहुगुण वृद्धि करिछि। 2024 रे देश में 1.4 कोटी एसी बिक्री होइतला। 2050 सुधा यह 100 कोटी छुईबो बोली अनुमान करा जाउछि। किंतु एसी रो अत्यधिक व्यवहार विद्युत ग्रिड उपरे चाप सृष्टि करछि। जदि घरे 500 किलोवाट विद्युत व्यवहार करे तेबे एसी को 18 डिग्री बदल रे 20 डिग्री रे सेट कले प्राय 8% शक्ति संचय होई परिबो जहाँ मासिक 32 किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड निर्गमन ह्रास करिबो। एही नीति घरोई व्यवहार आरंभ करी कार एवं वाणिज्यिक क्षेत्र पर्यंत लागू हेबो। यह दिल्ली परि सहर गुड़िक अधिक गुरुत्वपूर्ण रहिबो जेउठारे विद्युत उत्पादन मुख्यतः कोयला उपरे निर्भरशील। एही नियम शक्ति संचय ह्रास करने सहित ग्रीष्मकालीन विद्युत अभाव को मध्य ह्रास करिबो। यह सहित सरकार पुराना एसी गुड़िक नुआ मॉडल सहित बदलाइबा पई आर्थिक प्रोत्साहन जोगाइबा विषय रे मध्य विचार करुछंती। आगको 5 स्टार एसी रो अधिक व्यवहार पई सरकार परामर्श दे परंती। ब्यूरो रिपोर्ट हिरांचल लाइव। तेबे एभली किछि गुरुत्वपूर्ण खबर देखिबाकू चाहंती आम चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करंतु।